अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप सबके लिए एक नई और मौसर रेमेडी लेकर आई हूँ। सर्दियों के शुरू होते ही बच्चों और बड़ों को नज़ला, ज़ुकाम और खांसी की शिकायत हो जाती है। इस रेमेडी से आप कुदरती तरीके से इन मसाइल से निजात पा सकते हैं। ये रेमेडी बच्चों और बड़ों दोनों के लिए मुफीद है। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चंद इजी इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगी जो आपके किचन में अवेलेबल होते हैं। सबसे पहले हम लेंगे हल्दी, एक चुटकी, अदरक एक छोटा सा टुकड़ा। इसको मैं कद्दूकश कर लूँगी और इसका जूस निकाल लूँगी। ये तकरीबन हमारा हाफ़ टी स्पून अदरक का जूस बनेगा। तीसरे नंबर पर शहद लेंगे 1 टेबल स्पून। अब एक छोटे कप में नीम गर्म पानी लेंगे, इसमें अदरक का जूस ऐड करेंगे और साथ ही हल्दी और शहद भी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। शहद गले की खराश को आराम देता है और खांसी को कम करता है। एक कुदरती एंटी बैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट है। इसके अलावा हाजमे को भी बेहतर करता है। अदरक के भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स है। अदरक सूजश को कम करता है और मतली में आराम देता है। अदरक आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है और इन्फेक्शन से फाइट करता है। इसके अलावा आपके डाइजेशन को भी बेहतर करता है। हल्दी आपके मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत करती है और मजमूई सेहत को बेहतर बनाती है। इसके अलावा ज़ख़म और जोड़ों के दर्द को कम करने में मदद करती है। ये तीनों कुदरती अज्जा मिलकर सेहत को बेहतर बनाते हैं, ख़ास तौर पर खांसी, गले की खराश और मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत करने में मदद करते हैं। ये मिक्सचर बच्चों को और बड़ों को दिन में 2 बार देना है। याद रखिए, ये रेमेडी सिर्फ 1 साल से बड़े बच्चों के लिए है। उम्मीद है कि ये रेमेडी आपके बच्चे के लिए फ़ायदेमंद होगी। मज़ीद होम रेमेडी टिप्स और आसान रेमेडीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।